अस्सलामुअलैकुम गाइस, दिस इज़ अज़लान महमूद मलिक फ्रॉम अज़लान ट्रॉनिक्स। गाइस, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक हैं? अच्छा गाइस, आज की वीडियो में आपका भाई आपको एक बहुत ही एक तरह से समझ लें इम्पॉर्टेंट ट्रिक बताने वाला है कि जिस ट्रिक को सुनते ही आप लोगों का बहुत सारे मसले हल हो जाएंगे। अक्सर हर किसी को ऐसा मसला फेस करना पड़ता है, बट ये आज की वीडियो में इंशाल्लाह मैं ये आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इस मसले से कैसे लड़ा जा सकता है, इस मसले को आप लोग कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार एक ही बात है, भाई की वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो यार, और भाई का चैनल भी सब्सक्राइब करो ताकि भाई का भी चैनल जल्दी से मोनेटाइज हो। ताकि ये अच्छा थोड़ी लगता है कि भाई बैठ पे अपनी वीडियो बना दे ताकि अच्छा सा कोई चैनल मोनेटाइज वगैरह हो, तो फिर भाई अपना टेबल शेबल अपग्रेड करे जिसपे आपको ऐसा टेक्निकल टेबल हो जिसपे हर एक भाई का टूल आपको नजर आए, सही करके प्रॉपर एक एक चीज़ें नजर आए, उसके ऊपर सपोर्ट करो ना यार, क्यों नहीं सपोर्ट करते हो। तो खैर चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, तो बेसिकली आज की वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ आप लोगों को कि ये आप लोगों ने बटन्स का नाम तो सुना होगा, इसको टिक बटन्स भी कहते हैं और इसको जो है टिकल बटन्स भी कहते हैं इसको, और ये हमारी आम जबान में इसको पुश बटन भी कहा जाता है। पुश बटन, ये पुश बटन आप लोगों को आजकल हर चीज़ में देखने को मिलते हैं। कुछ आप लोग ऐसे रिमोट्स होते हैं, जिस तरह से ये मेरा रिमोट है। अब ये किस चीज़ का रिमोट है? ये है मेरे डिजिटल उसका डिमर का रिमोट है। फैन के जो स्मार्ट डिमर्स जो आते हैं, मैं अभी आप लोगों को दिखाता भी हूँ कि उसका रिमोट है। इसके अंदर इस तरह के बटन्स होते हैं यूं करके। ये बटन्स आपकी गाड़ी के जो स्टीरियो जो होता है, जो आपका जो गाड़ी का एक तरह से समझ लें एंटरटेनमेंट सिस्टम होता है, उसमें भी ऐसे बटन्स आते हैं। ऐसे बटन्स आप लोगों के जो साउंड सिस्टम होते हैं घर में, जो मतलब म्यूजिक सिस्टम होते हैं, उसमें भी आते हैं। मतलब इस तरह के बटन आपको हर जगह पे देखने को मिलते हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि बटन को हम जब ज़ोर से दबाते हैं तो ये तब काम करते हैं, वरना आराम से दबाने में काम नहीं करते। बाज़ दफ़ा तो आप लोग अपनी पूरी जान का जोर भी लगा देते हैं, आप लोगों की पीसी भी टूट जाती है, बट ये बटन काम नहीं करते हैं। तो आज की वीडियो में आप लोगों को मैं यही बताऊंगा कि इन बटन्स में ऐसा ही क्या प्रॉब्लम आ जाती है, क्यों ख़राब हो जाते हैं, इसको हम लोग सही कर सकते हैं या नहीं सही कर सकते हैं। और जो है अब जैसे अगर मैंने बटन सही कर लिया तो आप लोगों के सामने इसको मैं अपने रिमोट पे लगा के दिखाऊंगा कि ये काम करता है या नहीं करता। तो ये वाला बटन है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये बटन जो है आपको इजीली मार्केट से मिल भी जाते हैं, ठीक है। इन बटन्स में भी बहुत सारी टाइप्स आती हैं। ये अब जिस तरह से देख लीजिए 4 पिन बटन है, कुछ इसमें 2 पिन बटन्स भी आते हैं, ठीक है, जिसकी 2 टांगे होती हैं। और ये जो आप इसकी बटन के ऊपर की जो ये हेड देख लें, ये जो है बाज़ उसमें छोटी शॉर्ट आती है और बाज़ में जो इस तरह से लंबी आती है, बाज़ की और लंबी भी होती है। ये बेसिकली ये टिक बटन होता है। ये क्या करता है, हल्का सा पुश करके और आपका सर्किट ऑफ हो जाता है। फिर इसको प्रेस करके रहेंगे, सर्किट ऑन रहेगा, जैसे ही छोड़ेंगे सर्किट ऑफ हो जाएगा। ये पुश बटन का काम होता है। बेसिकली पुश बटन आपके सर्किट को ओपन और क्लोज करता है, क्लोज एंड ओपन करता है वो। तो अब बात करते हैं कि ये इनमें क्या मसला आता है और ये क्यों खराब हो जाता है। देखिए, इसके अंदर अभी मेरे पास टूटा हुआ है नहीं है और मेरे पास फिलहाल एक ही बटन है, नहीं तो मैं आप लोगों को उसको तोड़ के दिखाता है कि इसके अंदर क्या होता है। इसके अंदर एक सिंपली जो है, इसके अंदर एक आप समझ लें सिल्वर कलर की इसके अंदर एक छोटी सी प्लेट टाइप चीज होती है जो कि अंदर जो है कांटेक्ट करवाती है इस बटन को। होता ये है कि कुछ टाइम चलने के बाद जो है ना, ये बटन्स जो है ये आहिस्ता आहिस्ता करके इसके अंदर की जो प्लेट्स होती है उस पर कार्बन आ जाता है और ये बटन्स जो है ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। तो अब बेसिकली मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसको आप लोग कैसे रिपेयर कर सकते हो, ये किस तरह से मतलब सही होगा, और जब आप इसको रिपेयर करेंगे तो चलेगा या नहीं। क्योंकि ये मैंने जो है एक्सपेरिमेंट किया था अपनी गाड़ी के स्टीरियो के बटन्स के साथ, तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक बिल्कुल ठीक चल रहा है। उसके थोड़े से स्पेशल बटन्स थे, वो नहीं मिल रहे थे। तो इस बटन को सबसे पहले चेक करने के लिए आपके पास एक होना चाहिए डिजिटल मल्टीमीटर, जिससे आप इसके बटन की कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को मैं ज़रा बजर मोड पर रख देता हूँ। अब इसको ज़रा चेक करते हैं कि कंटिन्यूटी आ रही है इसकी या नहीं आ रही है। बीप की आवाज़ आप लोगों को सुनाई दे रही होगी। अच्छा, अब थोड़ा सा ये यहाँ से आप लोग गौर करें तो मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाऊं। इस बटन में है 4 लेग्स हैं इसमें, ठीक है। तो ये बटन जो कांटेक्ट करता है वो इन दो, आप लोग अगर बटन को ये देखें, जो उसकी जो ये वाली जो पिन्स हैं, ये जो इतना लंबा जो डिस्टेंस है ये नहीं, ये 2 पिन्स जो है इसकी ये आपस में कांटेक्ट होती हैं, ठीक है। जब आप बटन दबाते तो ये कंडक्ट करती है, जब छोड़ते तो ये कंडक्ट करना बंद कर देती हैं। ये जो 2 पिन्स हैं इसकी जो आमने सामने होती हैं, ये बेसिकली ये दोनों आपस में शॉर्ट होती हैं। आप लोगों को अपने सर्किट के प्रिंट्स भी दिखाऊंगा अभी मैं, वो भी देखना कि ये जो दोनों जो बड़ी पिन्स होती हैं जिसका डिस्टेंस ज़्यादा होता है, ये दोनों आपस में शॉर्ट होती हैं। मैं ज़रा आप लोगों को दिखाता हूँ कि पहले शॉर्ट वाली पिन्स, बीप की आवाज़ आप लोगों को दिखाई दे रही होगी, ये शॉर्ट वाली पिन्स हैं। अब हम ज़रा लगाते हैं इसकी बटन की इसकी जो कंडक्टिविटी वाली जो पिन्स होती हैं।
असल में ब्रेड बोर्ड मेरा इधर उधर हो गया, वरना मैं आपको ब्रेड बोर्ड पे बड़े आराम से और आसान तरीके से दिखाता है। मैं ये देखें मैंने बटन के साथ लगा लिया है ये। अब मैं बटन प्रेस करूँ, हल्की सी रीडिंग आके जा रही है, बट ये कॉन्टैक्ट नहीं कर रहा है। ये देखिए, इसको यहाँ पे बीप दिखानी चाहिए है। ये मसला है इस बटन में। तो इसको सही करने के लिए अगर तो आपके पास कोई सिरिंज है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर सिरिंज नहीं है तो फिर आप वही तरीका कर सकते हैं जो भी मैं करूँ। अगर तो आपके पास सिरिंज है, आप लोगों ने क्या करना है, हल्का सा पेट्रोल उसके अंदर लेके सिरिंज में, और ये बटन का हल्का सा आपने यूं करना है इसको, मतलब इसके साइड पे अपने यहाँ पे स्पेस बनानी है, कुछ इस तरीके से स्पेस बना के इस स्पेस में आपने पेट्रोल को स्प्लिट कर देना है और बटन को जोर से 2-3 दफा दबाना है, तो खुद ही जो उसके जो कॉन्टैक्ट्स में सारा कार्बन शार्बन है खुद ही निकल जाएगा। अगर आपके पास सिरिंज नहीं है तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने कोई भी बॉडी स्प्रे ले लेना है, जिस तरह से भी मेरे पास है। अब आप लोगों ने क्या करना है, वही बात है, सबसे पहले आप लोगों ने बटन के साइड पे एक स्पेस बनानी है और आपने ये जो स्प्रे है बटन के अंदर अच्छी तरह से स्प्रे कर देना है। ये देखें जिस तरह से मैं कर रहा हूँ, 2-3 दफा इसको जोर जोर से अच्छी तरह से दबा भी दें, फिर इसकी अपोजिट साइड पे आ जाए, उधर भी स्प्रे कर दें। बस इस तरह से आपने करके और बटन को अच्छी तरह से 2-3 दफा दबाते रहना है आपने, ताकि जिसके अंदर जितना भी कार्बन शार्बन है वो अंदर ही खत्म हो जाए, फना हो जाए वो। दो तीन दफा दबाने के बाद आपने जो है दोबारा से स्प्रे मारना है आपने। मैं असल में वीडियो को कोई पार्ट स्किप नहीं कर रहा हूँ या फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर रहा हूँ, मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को एक स्टेप समझ में आ जाए कि आप लोग जो ये टिकल बटन्स जो होते हैं इसको आप लोग कैसे ठीक कर सकते हैं। अब जरा मल्टीमीटर पर इसको चेक करते हैं कि इसकी कंटिन्यूटी बन रही है या नहीं। तो मल्टीमीटर को मैं दोबारा से कंटिन्यूटी मोड पे ले आता हूँ, पहले देखते हैं मल्टीमीटर की कंटिन्यूटी बन रही है। तो ये देखिए मल्टीमीटर की कंटिन्यूटी बिल्कुल बन रही है। अब जरा बटन को हम लोग चेक करते हैं वापस से कि क्या बटन सही तरह से काम कर रहा है या नहीं। तो ये देखिए मैंने दोनों लेग्स इसके रख दिए मल्टीमीटर की। अब जरा बटन पुश करते हैं आगे से, अभी भी नहीं सही तरह से काम कर रहा है। इसको बटन को प्रॉपर से बीप दिखानी चाहिए है, तो ये बीप नहीं दिखा रहा है, तो मींस डेट के बटन जो है अभी भी इसका कार्बन अंदर से सही तरह से खत्म नहीं हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम दोबारा से वही प्रोसीजर करेंगे, इसको बटन को हम लोग इस साइड पे करके उसके अंदर अच्छी तरह से स्प्रे हम लोग मारेंगे इसमें। तो मैं जरा दोबारा से करता हूँ। दोबारा से थोड़ी देर यूं करते हैं इसको। अब हम जरा इसको मल्टीमीटर के साथ दोबारा कंडक्ट करके देखते हैं। उम्मीद है कि ये अब दोबारा से काम करना शुरू कर देगा। इसकी कंडक्टिविटी हम लोग जरा चेक करते हैं मल्टीमीटर के साथ। ये लगा दिया मैंने, मैं पुश कर रहा हूँ उसको जरा ऊपर से। देखिए आप लोगों के सामने बीप कर रहा है मल्टीमीटर। मैं छोड़ दिया स्विच मैंने, सॉरी लिंक निकल गया नीचे से। दोबारा लगाया मैंने, मैं आप लोगों के सामने जरा बटन पुश करता हूँ, देखते हैं क्या होता है। थोड़ा सा सॉरी लिंक्स सही तरह से नहीं लग रहे हैं मल्टीमीटर के। इसमें काम में प्रॉब्लम होती है। अगर आपके पास ब्रेड बोर्ड हो तो फिर तो बहुत ही ईजी आपके टेस्टिंग हो जाएगी। अभी देखिए मैं प्रेस कर रहा हूँ, देखिए मल्टीमीटर बीप कर रहा है बिल्कुल आप लोगों के सामने। बटन छोड़ दो, बंद हो गया। ये बटन हमारा जो है वो ठीक हो चुका है। ये बटन है हमारा, इस तरह से आप लोग ठीक कर सकते हैं। अभी मैं ये भी आप लोगों को दिखाऊंगा, मैं रिमोट को खोल के इसका ये नीचे माइनस वाला बटन भी नहीं काम करता है, उसको भी हम लोग सेम इसी प्रोसीजर से रिपेयर करेंगे। तो मैं ज़रा रिमोट को जल्दी से मैं खोल लेता हूँ, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ आगे क्या करना है। रिमोट गाइस मैंने खोल लिया, इस रिमोट का सर्किट मैंने बाहर निकाल लिया है। तो जिस तरह से आप लोगों को मैंने बताया था, ये आप लोग थोड़ा सा सर्किट पे गौर करें। तो ये देखें, ये बटन की जो ये इस वाले बटन को आप स्किप करते हैं, गलत लगा हुआ है। ये देखिए बटन की ये जो साइड होती है जो हल्की सी वाइड है, जिसका डिस्टेंस बड़ा है, वो देखिए वो प्रिंट्स आपस में कॉमन हुए हुए हैं। बट जिनका डिस्टेंस छोटा है वो देखिए वो प्रिंट्स जो है इसकी कंडक्टिविटी पे कनेक्ट हुए हुए हैं, जहाँ पे रिमोट्स को कंडक्ट करवाता है इस तरह से।
ये इस रिमोट का पावर का बटन है, ये इसका माइनस का बटन है, इसको भी हम लोग सही करेंगे। पावर का बिल्कुल ओके है। और ये जो इसका जो है ये बेसिकली 4 पिन नहीं 2 पिन लगाया हुआ है इसके अंदर, मैंने सिर्फ चेक करने के लिए इसको, लेकिन ये भी काम नहीं कर रहा था। तो अब इसका जो हमने बटन रिपेयर किया है वही हम लोग लगाएंगे इसके अंदर, जो कि ये पड़ा हुआ है, तो वही हम लोग लगाएंगे इसके अंदर। और फिर देखते हैं हम लोग ये रिमोट काम करता है या नहीं। तो ये सब काम करने के लिए हमें चाहिए होगा सोल्डरिंग आयरन। तो मैं ज़रा अपना सोल्डरिंग आयरन में निकाल के उसको स्विच पे लगा दूँ ताकि वो गर्म हो जाए। सोल्डरिंग आयरन को मैं ज़रा सॉकेट में लगा दूँ ताकि गर्म हो जाए। उसके बाद फिर हम लोग वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। वीडियो थोड़ी सी सॉरी लंबी होगी, बट मैं चाह रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को एक एक चीज़ समझ आ जाए कि आप लोग अपने बटन्स को किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं कि अगर ये काम ना करे। अगर आप लोग कोई इमरजेंसी कोई चीज़ रिपेयर करने की आप लोग मार्केट ना जा सकें तो आप लोग इन बटन्स को रिपेयर कर सकते हैं। और एक बात की गारंटी है कि ये बटन्स को जब आप एक दफ़ा उसको परफ्यूम से पेट्रोल से इसको आप जब थोड़ा सा इसकी क्लीनिंग वगैरह कर देंगे, इसका कार्बन वगैरह साफ हो जाएगा, तो ये बटन इंशाल्लाह ताला लाइफ टाइम चलेंगे। तो क्योंकि कुछ सर्किट की ओरिजिनलिटी होती है, तो कुछ लोग उसकी सोल्डरिंग वगैरह करके उसकी ओरिजिनलिटी ख़राब नहीं करना चाहते, तो उसका ये फिर तरीका होता है कि इस बटन को आप इस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। तो ज़रा सोल्डरिंग आयरन गर्म हो जाए, उसके बाद फिर मैं आप लोगों से मिलता हूँ। जी गाइस, सोल्डरिंग आयरन हमारा जो है वो गर्म हो चुका है। तो अब हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, जो सोल्डरिंग के जो हमारे प्रिंसिपल्स होते हैं सबसे पहले हम लोग उनको फॉलो करेंगे। सबसे पहले हमने फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी सोल्डरिंग आयरन की जो बिट है उसको थोड़ा सा हमने क्लियर करना है, मीन्स क्लीन करना है। उसको हम लोग कैसे करेंगे, थोड़ा सा ब्रोजा के अंदर इसकी डिप जो नेप है वो हम लोग सॉरी जो टिप है इसकी वो हम लोग थोड़ी सी डिप करेंगे इसको इस तरीके से, और उसके ऊपर हल्का सा किसी स्क्रू ड्राइवर या किसी भी कटर की मदद से इसके ऊपर से हम लोग ये सारा जो कार्बन वार्बन है वो उतार देंगे। मेक श्योर आपने कोई ऐसे इसको रगड़ना नहीं है जोर से, सिर्फ आपने हल्का हल्का इसको टच करके इसके ऊपर से जितना भी गंद है ये सारा आप लोगों ने निकाल देना है इस तरीके से कुछ। ये देखें ये सारा गंद उतर गया। दोबारा से एक दफ़ा डिप करके इसको क्लीन करें, ये हो गया। अब हमने क्या करना है कि अपना सर्किट लाना है यहाँ पे। आई होप सो कि एक एक प्रोसेस आप लोग देख सक रहे होंगे। हाँ अच्छा, उसके लिए अब सबसे पहले देखें जिस तरह से मैंने यहाँ पे ये किया हुआ था 2 पिन वाला जो बटन लगाया था उसको मैं डिसोल्डर करके दोबारा से निकाल दूंगा यहाँ से मैं। इसके लिए हम लोग शक्कर का यूज़ करेंगे। शक्कर का थोड़ा सा बटन जो है वो फंस गया ऊपर से, इसको बाहर निकालते हैं। ये देखें सिंपली हमने हल्का सा इसको सोल्डर को टच करके और शक्कर से खींच लेना हम लोगों ने। ये देखें निकल गया एक सोल्डर, दूसरा भी हम लोगों ने ऐसे उतारना है। ये देखिए आप लोगों ने एक चीज़ की मेक श्योर करनी है कि किसी भी प्रिंट को डैमेज नहीं करना है आप लोगों ने। ये देखिए निकल गया, और ये इसका जो दूसरा जो प्रिंट है वो भी डिसोल्डर कर दिया है मैंने इस तरीके से। और अब हम ये बटन को आराम से ऊपर से निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। देखें पुराना बटन निकल आया है। उसके बाद आप लोग कोशिश करें, अगर आप लोगों के प्रिंट्स थोड़े से गंदे हो गए कुछ इस तरह से हो गए, तो हल्का सा आप पेट्रोल से इसको साफ़ कर ले पहले, और उसके बाद फिर अपना दूसरा वाला बटन आप लोग इंस्टॉल करें इसके ऊपर। तो ये देखें जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। अब सिंपली हम लोगों ने क्या करना है, इस बटन को इसके अंदर डाल के और सोल्डर कर देना है इसको नीचे से। ये देखें इस तरीके से ये बटन को इस तरह से हमने डालना है इसके अंदर, और अब नीचे से हम लोगों ने इसको सोल्डर कर देना है। देखिए बटन लग गया इसके अंदर। अब हम लोगों ने इसको नीचे से इसको सोल्डर करना है। तो उसके कुछ प्रिंट्स ऐसे हैं जो हल्के से ख़राब हो चुके हैं, तो इसको हम लोगों ने टेस्टर की मदद से इसको सही करके अलाइन करके इसकी जगह पे, और फिर हमने इसको नीचे से सोल्डर कर देना है। ये देखें अब हम इसको सोल्डर करते हैं। एक हो गया, दूसरा हो गया, ये एक प्रिंट हमारा एक साइड की जो कंटिन्यूटी प्रिंट है वो सोल्ड हुआ है, तीसरा, और ये हो गया चौथा। बटन जो है हमारा सक्सेसफुली सोल्ड हो चुका है पीसीबी के अंदर। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अभी हम इसको टेस्ट भी करेंगे। हम लोग ज़रा इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं कि इसके जो प्रिंट्स हैं वो प्रॉपर काम कर रहे हैं या नहीं। मीटर को आप लोगों ने ऑन कर लेना है, और जिस तरह से आप लोगों को मैंने बताया था कि ये जो प्रिंट्स होते हैं ये आपस में कॉमन होते हैं जिसका लॉन्ग डिस्टेंस होता है। तो ज़रा चेक करते हैं। ये देखें बीप कर रहा है मल्टीमीटर। देखें मल्टीमीटर दोबारा से एक दफ़ा चेक करें, मल्टीमीटर बीप कर रहा है। अब हमने क्या करना है, अब हमने बेसिकली इन 2 पॉइंट्स को हमने चेक करना है कि शॉर्ट करें आपस में या नहीं। तो मैं ज़रा नीचे से बटन प्रेस करता हूँ,
वो रीडिंग आप लोगों को उसकी आईसी की वजह से शो हो रही होगी। थोड़ा सा प्रिंट इसका लग नहीं रहा है प्रॉपर्ली, मल्टीमीटर की प्रोब्स जो उसके ऊपर बैठ नहीं रही हैं। मैं दोबारा से चेक करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखें आप लोगों के सामने बीप की आवाज़ आ रही है। मैं बटन को छोड़ देता हूँ, ये रुक गई है। अब दोबारा से मैं ज़रा इसको मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखें, यानी एक बटन हमारा जो है वो बिल्कुल ठीक हो गया है और बिल्कुल ठीक वो फंक्शन कर रहा है। इससे मैं आप लोगों को पंखा भी ऑपरेट करके दिखाऊंगा अभी थोड़ी देर में। तो ये पावर का हमारा बिल्कुल ठीक था। उससे नीचे अब हमारा जो है ये इसका माइनस वाला जो था ये काम नहीं कर रहा था, तो उसको भी हम लोग ज़रा चेक करते हैं पहले मल्टीमीटर से। इसके प्रोब्स लगा लेते हैं। ये देखें नहीं कर रहा है काम, नहीं कर रहा बिल्कुल भी। इसके साथ भी हम लोग वही सेम प्रोसीजर करेंगे। इसको हम लोग सोल्डिंग आयरन से मैं आप लोगों को बाद में दिखाऊंगा आप लोगों ने हीट कैसे देनी है इसको। सबसे पहले आप लोगों ने वही करना है इसका भी। इस तरह से करके आप लोगों ने परफ्यूम स्प्रे मारना इसमें। बस अच्छा, अब आप लोगों ने क्या करना है, इसको हल्की सी सोल्डरिंग आयरन से हीट कैसे देनी है कि इसके जो नीचे जो इसके जो पिन्स हैं उसको एक दफ़ा दोबारा से आप लोगों ने रीसोल्डर कर देना है। ये देखें मैं करूँ जिस तरीके से। ये एक हो गई, ये इसकी दूसरी हो गई, ये इसकी तीसरी हो गई और ये इसकी सबसे जो लास्ट जो चौथी वाली वो हो गई है। पिन्स हमारी जो है सक्सेसफुली इसकी जो है वो सोल्डर हो चुकी हैं इस तरीके से। अब आई होप सो कि हमारा जो नीचे वाला जो बटन है वो भी सही हो गया, लेकिन फिर भी हम लोग एक दफ़ा इसको चेक करेंगे कि क्या ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। रीडिंग दिखाएगा आप लोगों को क्योंकि आईसी लगी हुई है। बटन पुश करें, देखें बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया है। तो अब इसको जरा मैं पैक कर लेता हूँ जिस तरह से मैंने खोला था इसको, उसका सर्किट एक दफ़ा साफ कर लेता हूँ। फिर चलते हैं यहाँ पे डिमर के बाद इसको डिमर के साथ इसको चेक करते हैं कि रिमोट काम कर रहा है या नहीं। तो बस अब हम इसकी टेस्टिंग करते हैं कि क्या ये रिमोट काम कर रहा है या नहीं। तो इसकी टेस्टिंग करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, कैमरा सामने नहीं लेके जाएंगे, मैं सिंपली कैमरे का मुंह सिर्फ थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ ताकि आप लोगों को ईजिली नज़र आ जाए। तो ये देखें कैमरे का मुंह मैंने ऊपर कर दिया है। थोड़ा सा स्विच बोर्ड फोकस करवा देता हूँ आप लोगों को। ये देखें सामने स्विच बोर्ड नज़र आ रहा होगा आप लोगों को। लवली स्विच बोर्ड आया नज़र, कैन यू ऑल सी अ लवली स्विच बोर्ड। हाँ थोड़ा सा और फोकस कर देते हैं। ये लाइट भी ऑन कर देते हैं ताकि आप लोग को और क्लियर नज़र आ जाए। ये देखें। अच्छा अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं पंखे को मैं यहाँ पे बैठे बैठे ही ऑन करता हूँ। जिस तरह से आप लोगों को याद होगा अपनी प्रीवियस वीडियो में मैंने दिखाया था कि एक ऑर्डिनो से मैंने अपने टीवी के रिमोट से मैं कंट्रोल कर रहा हूँ उसको लाइट्स ऑन ऑफ करने के लिए। तो ये देखें ये है फ़ैन का ये वाला बटन है, तो मैं उसको प्रेस कर लेता हूँ। आप लोगों के सामने डिमर में 1 लिखा हुआ नज़र आ गया होगा, ठीक हो गया। अब ये देखें ये रिमोट है, इसका मैं पावर का बटन सामने से प्रेस कर देता हूँ। तो ये मैं प्रेस करने लगा हूँ, थोड़ा सा मैं फोकस करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ये पावर का बटन मैंने प्रेस करने लगा हूँ सामने, ये प्रेस कर दिया। वो देखिए रिमोट सामने उसमें से 1 गायब हो गया। दोबारा से प्रेस करूँ ये ऑन हो गया। अभी देखिए मैं माइनस के बटन को दबाऊंगा तो पंखा काम हो जाएगा। वो देखिए 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो, सॉरी 5 हुआ अभी, 6 हो गया, 7 हो गया, 8 हो गया, अभी 8 होगा, सॉरी दबा नहीं था बटन। थोड़ा सा फोकस आउट हो रहा है। 8 9 लास्ट स्पीड पे आ गया है ये। अब इसको हम ज़रा तेज़ करते हैं। ये देखें एक्चुअली मैं जब रिमोट यहाँ पे सामने ला रहा हूँ तो ये थोड़ा सा विजन हैजी हो रहा है। ये देखें प्लस वाला मैं दबा रहा हूँ तो तेज़ होगा पंखा। ये देखें बड़ी स्मूथली मैं बटन्स को प्रेस कर रहा हूँ और ये पंखा जो है तेज़ हो रहा है। ये देखिए फुल हो गया आप लोगों के सामने। पावर का बटन मैं यहाँ पे दबा रहा हूँ तो ये फ़ैन ऑफ कर दिया इसने। तो देखा गाइस कि किस तरीके से हम लोगों ने जो है सिर्फ एक ये बटन जो है हम लोगों ने इसकी सफाई की है और ये रिमोट हमारा बिल्कुल ठीक हो गया है।
आई होप सो कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। कि वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।